रेलवे वाले लड़के लोग जनवरी में नोटिफिकेशन आएगा कि आपका रेलवे वैकेंसी आ रही है, ठीक है, तो एकदम आप कमर कस लीजिए, जनवरी में आप लोग के लिए फॉर्म भरने के लिए रेडी रह जाइएगा आप लोग का। और उसको फॉर्म भरते भरते फरवरी आ जाएगा और कहा जाएगा कि जून में एग्जाम लिया जाएगा, बट जून में एग्जाम नहीं होगा क्योंकि मई में इलेक्शन का रिजल्ट आ चुका रहेगा, ठीक है, बट बोल जरूर दिया जाएगा, फॉर्म जब निकलेगा ना दिखेगा लिखा रहेगा कि जनवरी में नोटिफिकेशन, फरवरी में फॉर्म भरा जाएगा, 60 पेज का आपका वो आएगा, प्रोस्पेक्टस रहेगा नोटिफिकेशन उसमें, और उसमें लिखा रहेगा कि टेंटेटिव डेट एग्जाम का जून में, मई में खत्म हो जाएगा इलेक्शन, फिर जून के बाद ढकेल के फिर उसको दिसंबर तक ले जाया जाएगा, फिर ट्विटर कैंपेन होगा, ट्विटर कैंपेन किया जाएगा तो फिर बड़ा मुश्किल से एग्जाम लेगा। ये सिलसिला हो चुका है, बट जितने लड़के हैं प्रिपेयर हो जाइए, हम आपको बता रहे हैं अब एग्जाम वैकेंसी आने वाली है। जो लोग जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं सब लोग को बेस्ट ऑफ लक, मन लगा के पढ़ाई कीजिए और पूरे देशवासियों को छठ की ढेर सारी शुभकामनाएं।